चंद्रावतीगंज से प्राप्त समाचारों में आपको बता दें, फतेहाबाद से उज्जैन के बीच बड़ी लाइन बिछाने का काम आखिरी चरण में पहुंच गया है, जिसको लेकर रेलवे के विभाग अफसर प्रोजेक्ट को फरवरी के अंत तक पूरा करने का दावा कर रहे हैं। करीब 23 किलोमीटर लंबे रेलखंड पर अभी निर्माण कार्य जोरों से चल रहा है। इससे यह अनुमान लगाया जा सकता है कि यदि फरवरी में काम पूरा हो जाता है तो मार्च में सीआरएस का इस रेलवे खंड पर निरीक्षण होने के बाद उज्जैन फतेहाबाद रूट पर ट्रेनों का आना जाना शुरू हो सकता है, जिसको लेकर उज्जैन फतेहाबाद चंद्रावतीगंज रेलवे लाइन का निर्माण कार्य को निरीक्षण करने बुधवार को दोपहर में पूर्व लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन पहुंची। ये होगा समस्या का निदान जब ये ट्रैक पूरा हो जाएगा और यहाँ जो मेमो चलाएंगे हम रतलाम छोटी गाड़ी उसके फेरे चलेंगे। छोटी गाड़ी अंतर की चलती है, उसके फेरे चलते हैं, एक फेरा दो फेरे, तो उसमें फिर हम ये सब बातों को ध्यान रखें। उज्जैन की ओर से आते समय फतेहाबाद रोड पर बन रहा अंडर ब्रिज का भी निरीक्षण किया गया, जहां पर ठेकेदार से बन रहे ब्रिज के बारे में चर्चा की। इस मौके पर आगे भी बन रहा एक और अंडर ब्रिज की समस्याओं को लेकर ग्राम नीलकंठ के ग्रामीण भी समस्या लेकर यहां पहुंचे और पूर्व सांसद एवं लोकसभा अध्यक्ष के सामने अपनी समस्याओं को लेकर अवगत कराया। समस्याओं को सुनते हुए कहा कि मैं उसको लेकर अधिकारियों से चर्चा करती हूं कि रास्ते के लिए क्या हो सकता है। वहां से फिर फतेहाबाद रेलवे स्टेशन पर पहुंची, जहां पर रेलवे स्टेशन का भी निरीक्षण किया गया।